हाय, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं शमशान और हाथ में छिपा छाता लेके कहाँ चला। मैं चला धान के खेत में और खेत मेरा सूखा है, तो मैं सोचा उसको जा करके ही छिपा से पटा पटके पटा पटके पटा। तो मैं देखा था एक्शन, खेत मैं छिपा लूँ और जा रहा मेरा धान का खेत। मेरा धान सूखा है और पानी हमें डालना है बार बार, इसमें भी करके तो 1 2 3 4 नहीं, पूरे 500,000। अब मैं तैयार होता हूँ पानी पीकर रेडी सिटी। अब बोरी देखा था, अब मैं चला छिपा उठाकर पानी पीऊंगा। अबे इसको हटा, अब माता ले पानी ले पानी ले पानी ले पानी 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 कर देंगे पानी कर देंगे पानी कर देंगे पानी कर देंगे।